जहाँ प्यार मोहब्बत की कोई जगह न हो, अब मैं उस दुनिया में जा बसूंगा। जहाँ प्यार मोहब्बत की कोई जगह न हो, अब मैं उस दुनिया में जा बसूंगा। अगर उसका मैसेज आ भी गया ना यारों, तो रिप्लाई मैं नहीं दूंगा। हर बार उसको माफ़ कर दे, इतनी हिम्मत नहीं इस दीवाने में। कह देना उसके प्यार का पौधा सूख गया, उसने देर कर दी आने में। उसे भी पछतावा हो मुझे खोने का, मैं खुद को इस तरह काबिल कर लूँगा। अब उसका मैसेज आ भी जाए ना यारों, तो रिप्लाई मैं नहीं